दोस्तों, छाती और गले में बलगम का निर्माण होना एक आम समस्या है, जो इससे पीड़ित व्यक्ति में घरघराहट, नींद न आना, गले में खराश जैसे लक्षणों के उत्पन्न होने का कारण बनती है। इसके अलावा छाती में जमा कफ के अक्सर खांसी के साथ बलगम के उत्पादन का कारण भी बनता है। छाती में कुछ बलगम का जमा होना सामान्य है, लेकिन कभी-कभी ज़्यादा बलगम गले को अवरुद्ध कर चिंता का कारण बन सकती है। बलगम का जमाव वायरस, बैक्टीरिया के प्रजनन का केंद्र बन सकता है। यदि किसी व्यक्ति के गले और सीने में बलगम का जमाव है, तो उसे गले में खराश और बलगम से छुटकारा पाने के कुछ घरेलू उपाय अपनाने चाहिए और अधिक समस्या उत्पन्न होने पर डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। आज के इस वीडियो में गले और छाती में बलगम जमने के लक्षण और बलगम निकालने के घरेलू उपायों के आयुर्वेदिक उपचार के बारे में जानेंगे। दोस्तों, छाती और गले में बलगम का घरेलू उपचार करने के लिए गर्म पेय पदार्थ का सेवन फायदेमंद है। गर्म पेय पदार्थों का सेवन बलगम साफ करने और सर्दी, जुकाम, खांसी जैसे लक्षणों को दूर करने और तुरंत राहत प्रदान करता है। हाइड्रेटेड रहने और गर्म पदार्थों का सेवन करने से बलगम पतला हो जाता है, जिससे बाहर निकलने में आसानी होती है। सोने से पहले रात में भाप लेना बहुत अधिक प्रभावी है। इसके अलावा दिन में 3 से 4 बार भाप लेने का प्रयास जरूर करें। इससे बैक्टीरिया और दूसरे जो कीटाणु हैं वो नष्ट हो जाते हैं। बलगम का घरेलू उपचार करने के लिए विक्स को गर्म पानी में मिलाकर लें और सर को एक तौलिए या टॉवल की मदद से पूरी तरह ढककर भाप लें। आप चाहें तो मात्र गर्म पानी की भाप भी ले सकते हैं। नमक और गर्म पानी के मिश्रण से गरारे करने से गले की बलगम को साफ करने में मदद मिलती है। इसके साथ ही घरेलू उपाय गले की खराश, दर्द और दूसरे लक्षणों से भी छुटकारा दिलाता है। नमक और गर्म पानी के गरारे करना बलगम दूर करने का रामबाण इलाज माना जाता है। आप आवश्यकता अनुसार दिन में कई बार इस उपाय को कर सकते हैं। शहद में एंटीवायरल और जीवाणुरोधी गुण पाए जाते हैं, जिसके कारण ये एक लोकप्रिय घरेलू उपचार है। शहद को बलगम निकालने की अचूक दवा कहा जाना कोई गलत नहीं होगा। शहद बच्चों की श्वसन जैसी समस्याओं को कम करता है, साथ ही दूसरी दवाओं के मुकाबले अधिक राहत प्रदान करता है। 12 माह तक के या इससे छोटे बच्चे को शहद का सेवन न कराएं। यदि किसी व्यक्ति को बलगम की समस्या है, तो उसे दूर करने के लिए हर 3 से 4 घंटे में एक बड़ा चम्मच शहद का सेवन करते रहना चाहिए। दोस्तों, बलगम की घरेलू दवा के रूप में आज कुछ जड़ी बूटियों का उपयोग कर सकते हैं। जैसे सर्दी, खांसी और बलगम के निर्माण छुटकारा पाने के लिए आप लहसुन, अदरक, मुलट्ठी की जड़, अजवाइन, सौंठ, काली मिर्च, तुलसी, दालचीनी की छाल, पुदीना और लौंग आदि का सेवन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, इन घरेलू उपायों को अपनाकर आप बलगम से छुटकारा पा सकते हैं और खांसी से भी छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।